घना जंगल गहरी धुंध में डूबा हुआ है। हवा में एक भयानक सन्नाटा छाया हुआ है। पेड़ों की डालियां हल्की हवा में धीरे धीरे सरसराती हैं, एक रहस्यमयी फुसफुसाता हुआ माहौल बनाती हैं। हल्की चांदनी पत्तियों से छनकर आ रही है, अजीब नाचती हुई छायाएं बना रही है, जबकि दूर से आती एक जानवर की आवाज शांति को भंग कर देती है। रात के अंधेरे में वीर, एक शक्तिशाली शेर, शाही आत्मविश्वास के साथ अपनी आंखों से अंधेरे को स्कैन करते हुए जंगल के रास्ते पर चलता है। शानदार जानवर का हर जानबूझकर उठाया गया कदम उसे निर्विवाद राजा घोषित करता है, जो दुर्जय शक्ति की आभा बिखेरता है। जंगल में एक गड़गड़ाहट भरी दहाड़ गूंजती है, जिसकी शक्तिशाली गूंज दूर दूर तक फैल जाती है, जिससे अन्य सभी जीव अपनी जगह पर जम जाते हैं। विशाल नदी, रहस्य का एक झिलमिलाता रिबन, रात के अंधेरे में घने जंगल से होकर बहती है। चांदनी घने जंगल को मुश्किल से भेद पाती है, जो पानी की धोखे से शांत सतह पर नाचती हुई छाया डालती है। शांत प्रवाह के नीचे एक अदृश्य शक्ति स्पंदित होती है, जो छिपी हुई गहराइयों और प्राचीन रहस्यों का संकेत देती है। रात के अंधेरे में वीरेंद्र के भारी कदमों को नदी किनारे की नरम धरती ने निगल लिया। वह घुटनों के बल बैठ जाता है, उसकी जीभ धीरे धीरे ठंडे पानी को चाट रही है। क्षणिक राहत का एक पल। रात की हवा में एक मीठी अलौकिक सुगंध बह रही है, जो उसे मोह लेती है, जिससे उसकी नजर उसकी प्यास से हट जाती है। ठंडी चांदनी के नीचे एक राजसी शेरनी, मूनलाइट, सुनसान नदी के किनारे फंसी हुई है। उसकी सारी ताकत जा चुकी है। भय से भरी उसकी आंखें परछाइयों को तलाश रही थीं। उनकी गहराइयों में बचाव की एक हताश गुहार थी। एक गांठदार पेड़ के तने के पास असहाय रूप से फंसी हुई वह कांपती है। हर सांस उसके डर का प्रमाण है। चांदनी घने जंगल को चीरती हुई अंधेरी नदी के किनारे पर एक चमकदार घेरा बना रही है। काल, एक विशाल काय, एनाकोंडा, चांदनी पर कुंडली मारकर बैठा है। उसके शल्क एक भयानक चमक के साथ झिलमिला रहे हैं। उसकी आंखें परछाई में अशुभ रूप से जलती हैं और उसका विशाल शरीर प्रकाश को घेर लेता है, जिससे हवा में एक धीमी धमकी भरी फुफकार भर जाती है। रात के अंधेरे में वीर की आंखें क्रोध और प्रेम के तूफान से धधक उठती हैं, काल पर टिकी हुई हैं। वीर के गले से एक घुरघुराहट भरी आदिम दहाड़ निकलती है, जो ध्वनि का एक भूकंप है, जो स्वयं जंगल को हिला देता है। उसकी शक्तिशाली दहाड़ एक अवज्ञाकारी चुनौती अंधकार में गूंजती है, काल को जवाब देने की हिम्मत करती है। काला हिस्स वीर की घुरघुराहट भरी दहाड़ पर प्रतिक्रिया करते हुए चांदनी पर अपनी पकड़ कसता है। चांदनी डर और दर्द से आंखें फाड़े हुए कराहती है, क्योंकि कला की पकड़ और तेज हो जाती है। काला रात के अंधेरे में अपनी आंखों में एक भयंकर चुनौती लिए वीर को घूरता है। रात के अंधेरे में वीर बिजली की तेजी से नदी के किनारे गति के एक धुंधलेपन के साथ झपटता है। काल, स्तब्ध शांति के एक क्षण में फंसा हुआ, अचानक क्रूर हमले पर प्रतिक्रिया करने का समय नहीं है। वीर के नुकीले पंजे मंद रोशनी में चमकते हुए घातक सटीकता से वार करते हैं। काला, एक राक्षसी आकृति, आगे बढ़ता है, वीर को एक कुचलने वाले आलिंगन में अपने विशाल रूप से लपेटता है। वे मांसपेशियों और क्रोध के बवंडर में जूझते हैं। उनकी लड़ाई आदिम शक्ति से प्रज्वलित होती है। वीर ताकत के उभार के साथ अपने पंजों को काला की खाल पर रगड़ता है, मोटी चमड़ी को चीरता हुआ, जिससे एक गहरी चीख निकलती है। नदी का किनारा कच्ची ऊर्जा का भंवर है, क्योंकि वीर और काल की उग्र लड़ाई पेड़ों को चीर देती है। उनकी शाखाएं टहनियों की तरह टूट जाती हैं, धूल उड़ती है, हर चीज को किरकिरी परत से ढक देती है, क्योंकि फटे हुए पत्ते उनके टकराव की अराजक हवाओं में बेतहाशा घूमते हैं। वीर की सांसें उखड़ने लगी है। हर हांफनी एक संघर्ष है, क्योंकि उसकी हर हताश हरकत में थकान दिखने लगी है। चांदनी नदी के नीचे वीर की सांसें उथली हो रही हैं। उसका शरीर कमजोर पड़ रहा है, जो डर और अटूट प्यार का मिश्रण दर्शा रहा है। उसकी निगाहें
चांदनी की आंखों से मिलती हैं जीवन और प्रेम के लिए एक मूक याचना। चांदनी को देखकर वीर में एक नई ऊर्जा का संचार होता है और वह अपनी बची खुची सारी ताकत जुटा लेता है। वीर अपनी बची हुई ताकत से प्रेरित होकर एक जोरदार दहाड़ लगाता है। उसकी आंखें भयंकर दृढ़ संकल्प से जल रही हैं। वह झपटता है, काल के सिर पर क्रूर प्रहार करता है, जिससे रात भर गूंज सुनाई देती है और काल दर्द से चीखता है। गंभीर रूप से घायल काल चांदनी को छोड़ देता है और अंधेरी घुमावदार नदी में गिर जाता है, सतह के नीचे गायब हो जाता है। चांदनी वीर की ओर दौड़ती है। उनकी आंखें एक साझा रहत के साथ मिलती हैं, जैसे मौत के चंगुल से बच निकली हों। घायल काल नदी के गहरे काले पानी में पीछे हट जाता है, रात में गायब हो जाता है। नदी की सतह एक बार फिर शांत हो जाती है, चांद को प्रतिबिंबित करती है, जैसे कुछ हुआ ही ना हो।